थार वर्सेस ट्रैक्टर। तो थार वाले लाइक ठोके और ट्रैक्टर वाले सब्सक्राइब। देखते हैं कौन है किस पे भारी। थार है इंडिया की, वही ट्रैक्टर भी इंडिया का। थार की शुरुआत हुई 2010 से, वही ट्रैक्टर की शुरुआत 1812 से हुई। तो पॉइंट ट्रैक्टर को। थार का प्राइस 10 से 18 लाख, वही ट्रैक्टर का प्राइस शुरू होता है 6 लाख से। तो पॉइंट ट्रैक्टर को। थार आती है 4x4, वही ट्रैक्टर 4x2 में। तो पॉइंट थार को। थार का माइलेज 15 से 16 किलोमीटर पर लीटर, ट्रैक्टर का माइलेज 8 से 10 किलोमीटर पर लीटर। तो पॉइंट थार को। थार का इंजन है 2190 सीसी का, वही ट्रैक्टर का इंजन 2730 सीसी का। तो एक और पॉइंट ट्रैक्टर। तो दोस्तों आज का विनर हमारा ट्रैक्टर।